रिलायंस का क्या मांग रहे हैं जी? 1000 रुपये। और ये पहलो दोनों ना रहे, क्या मांग रहे हैं? पहलो का क्या मांग रहे हैं? 1000 रुपये का एक, दोनों गाड़ी वाले जिनको आप हर संडे आओगे देखो वही पक्की जगह। क्या मांग रहे होंगे? क्या मांग रहे हैं? 6000 रुपये का। 6000 रुपये आप क्या पहले डबल के सीधे 3 महीने होगी डबल के। क्या मांग रहे हैं सर इनमें? 700 रुपये लगाना, कोई सा भी ले ले, अंडर साइज लगा हुआ पैर नहीं है इसमें कोई, सब एडल्ट है, सब तैयार पड़े। देर का क्या मांग रहे हैं? 800 ये नीचे किंग साइज जो पड़ा हुआ एग्जीबिशन है। क्या मांग रहे हैं? एग्जीबिशन की 6000 लेके आ रहा हूँ। ये वाले और वाइट में 2500। पहलो कितने का दे रहे हैं? 700। ये टी-शर्ट का क्या मांग रहे हैं? 800 रुपया पेयर। और ये लोटिनो 2000 रुपये। फिंच के क्या मांग रहे हैं? 700 रुपये। ये जेबरा में ये गोल्डन फिश का क्या मांग रहा है? 5000 रुपये। 5000 पेयर है। इसमें से नर कौन सा है? वो है और मादा ये ऊपर बैठी। क्या मांग रहे हैं? 3500। एडल्ट या पट्टे? सर कंफर्म पेयर एडल्ट है, 2 ब्रीडिंग कर चुके हैं। लोटिनो का क्या मांग रहे हैं? 2200 रुपये। कितने कितने मांग रहे हैं सर इसका? क्या मांग रहे हैं इसके अल्बिनो के? 12,000। 12,000।
मांगे? पट्टे हैं ये रेडल्ट है इसमें, बड़े हैं इसमें, बड़े हैं ना। इसके क्या मांग रहे हैं? ये 14 है, ये 12 हैं? 8,000। मिट्टू क्या बोलते हैं? मिठू नेट है, मिठू नगरी जी, अल्लाह रोजी है तो सीटी मारता है। क्या मांग रहे हैं सर? 2500। और ये ग्रीन के ग्रीन पे है। हाँ, ये कितने के? बड़ा है, अच्छा, इसमें सारे पट्टे हैं। क्रीम के क्या मांग रहे हैं? 35। बहुत दूसरे लोग। 3,000। अरे आप ज्यादा सुर्खी वाला तो डालो। अभी सुर्खी वाला है ही नहीं। ये क्या ये जो 1500। जावा का क्या मांग रहे हो? चाचा ये क्या करो तो बच्चे ही आ रहे हैं, इससे छोटे ये रहे, ये भी ये रहे छोटे। और जावा का क्या मांग रहे हैं? 1200 रुपये। 1000 में दे दिए चाचा। 800। और ये लाल के? 800। भैया लोटिनो के क्या मांग रहे हैं? और ये फिशर? मार्केट का भी है। अच्छा, इसके क्या मांग रहे हैं? 2,000। और ये बिल्लू कितने का? रेलू के 3,000 का पेयर है, ऊपर ये बैठा हुआ 3,000 का बड़ा पेयर है लोटिनो।